हरी मिर्ची डाल देना। तो ऐसे बहुत साल हो गए हमको खाते हुए ना यार। कितने साल हो गए लगाते हुए? अब आप जाने कितना साल हो गया, हम तो सन 2000 से यहाँ बेच रहे हैं। बस हम भी सन 2000 से तुझसे खा रहे हैं। 22 साल हमें खाते हो गए। बस बस बहुत है हरी मिर्च।